अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं सैयद हैदर गिलानी, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल द गुड थिंग्स ऑफिशियल। आपसे गुजारिश है कि चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और घंटी के बटन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलते रहें और आप उनसे मुस्तफ़ीद होते रहें। तो नाजरीन, इस वीडियो में मैं आपको हर किस्म की खांसी का बहुत ही शाफ़ी और मुजर्रब और आज़मूदा एक नुस्खा बताने जा रहा हूं। तो आपसे गुजारिश है कि आप वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। तो नाजरीन, आपने खुदा न खास्ता किसी को भी काली खांसी है, खुश्क खांसी है या बलगमी खांसी है, और खा कितनी ही पुरानी क्यों ना हो, 10 साल पुरानी भी खांसी क्यों ना हो, इंशाअल्लाह ताला ये अमल आप करेंगे तो हमेशा के लिए खांसी जो है उससे छुटकारा मिल जाएगा। अल्लाह ताला शिफा अता फरमा देंगे। तो करना आपने ये है कि या सब तैन ये बरोज़ बुध आपने 7 मरतबा लिख लेना है। जितना लिख सकें आप, 7 मरतबा एक पेपर ले लें, उसके ऊपर 7 मरतबा बरोज़ बुध सिर्फ़ आप ये अमल कर सकते हैं। तो लिख के आप रख लें। तो जिस किसी को भी जिस किस्म की भी खांसी हो तो रोज़ाना आपने एक वो जो लिखा होना ना या सब तैन, वो एक काट के तो उसकी गोली बना लेनी है और जिसको खांसी है उसको वो खिला देनी है। दिन में किसी भी वक्त खिला दें। तो ये 7 दिन आपने खिलानी है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की रहमत और फजल से चंद दिन के अमल से हर किस्म की खांसी, खुश्क हो, तारी यानी कि बलगमी खांसी हो, काली खांसी हो, या जिसको हम दमा भी कहते हैं कि जब दौरा पड़ता है तो फिर खांसी रुकती नहीं है, तो इंशाअल्लाह ताला उससे भी शिफा हासिल होगी। तो इंशाअल्लाह उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो इंशाअल्लाह अगली वीडियो के साथ दोबारा हाज़िर होंगे। इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।